श्याम बाबा और किसान की कहानी। राजस्थान के एक छोटे से गांव में धनीराम नाम का एक गरीब किसान रहता था। उसके पास जमीन बहुत कम थी, लेकिन मेहनत और ईमानदारी भरपूर थी। हर सुबह खेत पर जाने से पहले वह अपने मिट्टी के घर के एक कोने में टंगे श्याम बाबा के छोटे से चित्र के आगे हाथ जोड़कर कहता, बाबा आज भी तेरे भरोसे खेत जा रहा हूं। उस साल बारिश ठीक से नहीं हुई, खेत सूखे पड़े थे। गांव के बड़े किसान हताश हो चुके थे। धनीराम के पास न बीज बचा था, न खाद खरीदने के पैसे। घर में बूढ़ी माँ और 2 छोटे बच्चे थे। कई रातें भूखे ही निकल गईं। एक दिन गांव का साहूकार आया और बोला, अगर कर्ज नहीं चुका पाया तो जमीन मेरे नाम कर देनी पड़ेगी। धनीराम चुप रहा, आंखों में आंसू थे लेकिन जुबान पर शिकायत नहीं। उस रात धनीराम खेत में ही बैठ गया। आसमान की ओर देखकर बोला, बाबा श्याम, मैंने तुझसे कभी कुछ नहीं मांगा। आज अगर तूने हाथ न थामा तो मेरे बच्चों का भविष्य अंधेरे में चला जाएगा। हवा तेज चलने लगी। अचानक उसे लगा जैसे कोई पीछे खड़ा हो। मुड़कर देखा तो एक साधारण से किसान के वेश में एक सांवला व्यक्ति खड़ा था। सिर पर पगड़ी, चेहरे पर करुणा। वह बोला, धनीराम, तू बीज क्यों नहीं बोता? धनीराम ने कहा, अब कुछ बचा ही नहीं है बाबा। वह मुस्कुराया और बोला, कल सुबह खेत के बीच वाले हिस्से में हल चलाना, वहां जो मिलेगा उसी को बो देना। इतना कहकर वह अदृश्य हो गया। अगली सुबह धनीराम ने वैसा ही किया। मिट्टी में उसे थोड़े से चमकते बीज मिले। उसने उन्हें बो दिया। मन में आशंका थी लेकिन दिल में विश्वास भी था। कुछ ही दिनों में खेत में हरियाली छा गई। ऐसी फसल पहले कभी नहीं देखी गई थी। बालियां सोने जैसी चमक रही थीं। पूरे गांव में चर्चा फैल गई। कटाई के समय धनीराम की फसल इतनी हुई कि कर्ज भी चुका दिया। बच्चों के लिए अनाज भी भर गया और मां के चेहरे पर बरसों बाद मुस्कान लौटी। धनीराम उसी रात श्याम बाबा के चित्र के आगे रो पड़ा, बाबा तू ही आया था ना? तभी दीपक की लौ तेज हो गई और जैसे आवाज आई, जो मेहनत करता है और भरोसा रखता है, श्याम उसे कभी अकेला नहीं छोड़ता। उस दिन के बाद धनीराम ने गांव में एक छोटी सी श्याम बाबा की चौकी बनवाई। आज भी लोग कहते हैं, जहां सच्ची भक्ति और मेहनत होती है वहां स्वयं श्याम बाबा किसान बनकर आते हैं। सीख, जो हार मान लेता है वह खाली रह जाता है, और जो श्याम पर भरोसा रखता है वह कभी भूखा नहीं सोता।